अमेरिका को कोरोना भय स्थिति को देखि कोरोना को जातीय जरूरी परिस्थिति घोषणा करिसेंते राष्ट्रपति ट्रंप किंतु एपटे राज्य रे मध्य आर प्रभाव देखा मिली। ओडिशा रे अनेक स्थान रे कुकुड़ा को केमिति फार्म रु बाहर को छाड़ दिया जाउछि। एई चित्र मध्ये आमे आपनकु देखाउथिलु। ए होछि चौदार चित्र जेउठी कोरोना भय रे कुकुड़ा दर जितेबाला कमी जाइए किलो प्रति दर जितेबाला 50 टंका 10 टंकार कुकुड़ा केजी प्रति मिलूँ। ठीक से ही समय अनेक कुकुड़ा फार्म हाउस रे कुकुड़ा गुड़ी को भयर मध्य छाड़ी दिया जाउछि एही संक्रमण व्यापिबा आशंका रे। तेबे ए संपर्क अधिक आलोचना प्रतिनिधि मिर्जा नसीम बेग जोड़ी होते। मिर्जा चौदार जो कुकुड़ा फार्म रे कुकुड़ा गुड़ी को छाड़ी दिया जाइछि प्रकृति रे काहेकि कोन पई एठी कोरोना भय रहिछि कि? देखो लिपि जो कोरोना भय टांगी चौद्वार अंचल में कुकुड़ा को नहीं आतंक सृष्टि होती जहाँकि यार उदाहरण देखा मिली। कुकुड़ा को एबे लोक मैंने सहजरे खाइबा को ग्रहण करूना एवं कुकुड़ा दर एठी 10 टंका थिबा बेले एबे फार्म मालिक एक प्रकार हताश हो पड़ती। तेबे अभिनव प्रतिवाद करी काली 20,000 कैपेसिटी विशिष्ट कुकुड़ा फार्म को पूरा फ्री कर दिया जायछि लोक मानक मध्य एवं एक प्रकार देखिपर खुशीर माहौल देखा मिली। बहुत लोक कुकुड़ा को नवा आरंभ करछंती काली ठू पाखापाखि 20,000 कुकुड़ा को लोक माने बोहिबा आरंभ करछंती। मु सीधा सड़क कैमरामैन को कहबी देखेबे जो खुशीर माहौल एक प्रकार लोक माने एही कुकुड़ा को नवा मध्य आरंभ करछंती बस्ता रे पुराउछंती बैग रे पुराउछंती। जहाँ चाषी सहित आमे सीधा सड़क कथा हेतलु चाषीकर कहवा कथा हला जो कंपनी पशुपति फीड्स टू से माने एग्रीमेंट बेसिक्स रे कुकुड़ा छुआ एवं दाना को आनिछंती किंतु पशुपति फीड्स एबे 10 दिन है दाना दबा को मना कर देछि एवं जो कृषक रही निज हाथरू 10 दिन जाक पाखापाखि दिन को 15 ରୁ 20,000 खर्च रोची यही कुकुड़ा को दाना जोगेवाई। तेबे पशुपति फीड्स दाना दबापाई मना करदे फल एमाने प्रतिदिन 15,000 ରୁ 20,000 खर्च करी 10 दिन एक प्रकार हताश हो पड़ती। तेबे अभिनव प्रतिवाद करछंती कहले हब कारण कोरोना को नहीं जो भली भाव में सारा राज्य में स्थिति गंभीर थिबा बेले एबे यार प्रभाव सीधा सड़क कुकुड़ा उपरे पड़ी। तेबे डॉक्टर विशेषज्ञ कहवा कथा को मध्य लोक टांगी चौदारे ग्रहण करि पारु नाहंती। तेबे यार सीधा उदाहरण देखि पड़थे किभली भाव में बिले रे कुकुड़ा बुलुछंती एवं लोक माने एही कुकुड़ा को नबा पई मध्य लोक मानक भीड़ परिलिखित होईछि। आम सहित अछंती सही चाषी आमे सीधा सड़क तांका सहित कथा बा काहे कि छाड़िले एवं यार कारण कोन रहिछि भाई देखु बर्तमान आम भी जाचे आपण भी समस्ते जानते कोरोना और चिकेन कौन संपर्क ना किंतु एबे लोक मानकर गोटे जो भूल धारणा जो चिकेन बर्तमान बाजार रे दर हो गला 10 टंका तो 10 टंका है आमको बर्तमान कंपनी जो देछि 10 दिन शेष गला 10 दिन है आमको आ दाना दौना तो आम यही जो 5,000 6,000 जो कैपेसिटी वाला आम जो फार्म रे ये प्रतिदिन आमको 15 ରୁ 20,000 टंका हाथरू दबाक पड़ुची खर्च करके आम दाना दौचु। लास्ट 10-15 दिन भितर आम पाखे आउ संबल आर्थिक संबल आमर नाही आम आउ न दे पारिबारु भितर भी कुकुड़ा माने ता भितर भी सेमाने भी निज निज भितर ही सेठी भी मरुचंती तो बाध्य होई आम भितर बाहर किछि छाड़ुछु जद्वारा लोक माने भी आसिकरी किछि तांको स्वेच्छा रे नेकी पळौचंती आम भी काहाकू कहूनु कि नियंतु किंतु वर्तमान कोन कि आम दामना दबार आउ सक्षम नाही आम पाखे रे। देखो तो लिपि जहाँ चाषी प्रतिक्रिया रखुला दाना दवापाई सक्षम ना किसी लोक जो आसी कुकुड़ा नवापाई आमे तांको सहित आलोचना करिया कौन रही भाई कौन कहबे? कुकुड़ा तो आजिकल काकुड़ी रेट टू कुकुड़ा रेट बहुत कम अच्छी एवं चाषी चढ़क पड़ानी सरकार जो भाया मारण नीति जो चाषी कूल को जदि न नईबे ताले चाषी कूल बुड़वा सहित ओडिशार जो अर्थ मानदंड जो चली अर्थ विभाग अर्थ पूरा अर्थदंड भुशुड़ी पड़ो चाषी मान प्रति सरकार वैमात्र नीति जो दाना मिलूनी जहाँ चाषी शुणिलु आम मन इच्छा कुकुड़ा गोटे नौ। तेबे लिपि जहाँ आम आलोचना करूँ लोक मान मध्य किसी पिला कुनी पिला अच्छा कुकुड़ा नवापाई आसती आम कहवा अरे पुआ तुम आसीच ये कुकुड़ा नवापाई कौन केते खुशी लगुच केतेटा नहीं कुकुड़ा 20टा बस्तार पूरे कौन कर कुकुड़ा को
तबे लिपि जहाँ देखुले लोक मान जी उत्सुकता बढ़िबार लगी पिलामाने किछि आछंती कुकुड़ा नवापाई जहाँ सीधा सड़क दृश्य देखुले आउ किछि कुकुड़ा बिल तमाम एबे मु कैमरा पर्सन को कहबी सीधा सड़क देखेबे बिल तमाम किभଳି भाबरे कुकुड़ा बुलिबा आरंभ करिसंती एवं जहाँ रही यही जो फार्म रही 4टी फार्म रे पाखापाखि 50,000 रु अधिका कुकुड़ा रही आउ किछि फार्म सील अच्छी ताहा भी चाषी कहउछंती तांकू आज सबू खोली दिया जीव कारण तांकू दाना दवा सक्षम होउनांती लिपि जहाँ रही ताजा दृश्य आउ किछि लोक आम सहित जोड़ी होइछंती से कौन कहिबे भाई कौन कहिबे ए जो कुकुड़ा कुकुड़ा रही आपण नवापाई आसीचंती भाई कौन कहिबे कुकुड़ा को केते खुशी रे आपण नवापाई आसचंती कौन एठी तो पूरा टोटाली ओपनली कुकुड़ा बाहर बुलचंती जेते बारिबा सेते धरिबा नै जिबा कोरोना रो भय आपण को नहीं एथरे कुकुड़ा संगे कोरोनार किसी लिंक नाही एटा खाली लोकों को मन रे ओटा किसी रही जाईची भ्रांत धारणा सेथि कुकुड़ा व्यवसाय एथरे माने खेती होउचंती दाना पाउनांती कुकुड़ा कोन करबा आ से तो मारी परिबे एंती छाड़ देले जे धरिले से नेले बस लिपि जहाँ देखुले लोक मैंने जो कुकुड़ा नेउछंती तांकू कोरोनार भय किछि नाही एक प्रकार कहि परिया चासी कुड़ एक प्रकार लोक सचेतन होउछंती कुकुड़ा को भय करी कोरोना भय रे कुकुड़ा खाउनांते ठीक सही समय रे जो फार्म मालिक माने रहिछंती से माने गोटे प्रकार क्षति रे पडुछंती एवं चौद्वार रो जो फार्म रहिछ कुकुड़ा फार्म सेमती केमिति कुकुड़ा को पदा को छाड़ी देउछंती किछि लोक सोइछार मध्ये आसी कुकुड़ा नै जाउछंती से चित्र मध्ये हम देखुतलो धन्यवाद बीरजा आपनकर तमाम सूचना पे।